मैंने अज्जू भाई का आईडी खरीदा भगवान, किडनी बेच के आज से रैंक पुश करूंगा, हीरोइक जाऊंगा, 2-4 बुइया करा देना भगवान। अरे माँ एक क्या नुबड़ा बनती है, फ्री फायर खेलने बुक्स लेके थोड़ी जाते हैं, मेडकिट और कट्टा डाल दो बैग पे। तुम फ्री फायर नहीं खेलोगे? क्यों, लोकेश का शादी है क्या आज? फ्री फायर बैन हुआ। छोड़ गया जो तू कैसे जिएंगे हम। फ्री फायर बैन हुआ? हाँ। मैं फ्री फायर नहीं खेलूंगा, कभी नहीं खेलूंगा। वो करीना बहुत बॉट है माँ। मैं किडनी बेच के रैंक पुश करने के लिए अज्जू भाई का आईडी खरीदा, आज ही इलाइट पास लिया था। अब मैं लूडो खेलूंगा, उधर डीजे खरीद लूंगा, नहीं खेलूंगा फ्री फायर, नहीं खेलूंगा। अब स्कूल में रैंक पुश कर ले रहा है स्टार, हीरोइक तो जाना ही पड़ेगा। नहीं, स्कूल में व्हाइट ट्रिपल वो सर बहुत वन टैप मारता है माँ। 2 क्लास के स्टूडेंट वन टैप मारते हैं मुझे, कोई बॉट बोलता है, कोई नुबड़ा। इसलिए मैं पबजी खेलूंगा। फेंक दो डबल वेक्टर, नहीं चाहिए मुझे। आज सुनीता को यूआईडी दूंगा और उसी से फ्री फायर खेलूंगा। हेरा स्टार गुलवाल चुरा रहा है क्या? नहीं नहीं, मैं तो यूआईडी दे रहा था। ये देखो अज्जू भाई, ये यूआईडी कैसे मांगता है, सीट पे लैंडमाइन लगा के। ओ, अब तू भी प्रो बन गया। अज्जू भाई, ये वही बॉट है जिसने मेरा AWM चुराया। नुबड़ा, बहुत प्रो बन गया तू। पीक पे हमें बम से उड़ाया और फ्री फायर में चोरी करने लगा। अज्जू भाई, ये वो बॉट जिसने मुझसे टीम अप करके मुझे हेडशॉट मारा। वो तो कुछ नहीं है सुनीता, आज ये तुम्हें फ्री फायर से उड़ा देता। वो देखो लैंडमाइन। मारो मत अज्जू भाई, मैं बॉट हूँ, वरना माँ को बोल दूंगा। राइस्टार, तुम कस्टम में क्या कर रहे हो? सर, राइस्टार ने कस्टम का ट्यूशन लिया है। चुप बॉट, जाके फ्री फायर खोल। मैं भी कस्टम खेलना चाहता हूँ सर। कस्टम प्रो प्लेयर खेलते हैं प्रो, और तुम इतना प्रो हो कि अभी तक सिल्वर पे ही हो। मेरे पापा हैकर से भी प्रो थे सर, नोकिया 150 में ड्रैग हेडशॉट मारते थे। मैं भी प्रो बनना चाहता हूँ सर। तो फिर जाओ और अपने बाप से आकर सीखो। BNL से पापा का शादी हो गया सर। क्लिकबेट करेगा, निकल बॉट। 6.5 hours later. हेलो राइस्टार। हेलो बॉट। बैठो राइस्टार। ओके बॉटनी। राइस्टार, कुछ खाओगे? टी कॉफी? ना, हेडशॉट। हेडशॉट? हेडशॉट? हाँ, फ्री फायर में प्रो बनने के लिए हेडसेट खाना बहुत जरूरी है। मुझे देखिए, मैं 10 साल से रैंक पुश कर रहा हूँ और उतरते ही मार जाता हूँ हेडसेट खा के। ओ भाई, मारो मुझे, मारो नहीं। 2000 years later. रैंक पुश करता है, राइस्टार बॉट से मारता है। यो यो। अब कैसे मारूंगा, मैं भी प्रो बन गया हूँ। राइस्टार, कल तो अकेले तूने स्क्वाड पेल दिया, हैक लगाया था क्या? नहीं, अब तो मैं हद से ज्यादा प्रो बन गया। तो अमित भाई का नुबड़ा सवाल का प्रो आंसर दे। ये फ्री फायर का प्रो है रेमो, तो बताओ बॉट लोग AWM में लगता है कौन सा है मो? नुबड़ोज, इसका आंसर दो। AWM में यार रेमो लगता है। राइस्टार ने आई कांट बिलीव इट। बिलीव कर ले बॉट, वरना तुझको भी हेडशॉट मारेगा। कहाँ है राइस्टार? मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि कस्टम बॉट नहीं खेलते, जाके ट्रेनिंग में लड़की पटाओ। कस्टम में बॉट को स्पेक्ट पे भी नहीं रखते हम। मिसेस बिटू के स्टूडेंट का इंसल्ट करोगे? गरीना, ये सुपर बॉट है, इसे कस्टम नहीं फ्री फायर से ही बैन करना चाहिए। आप खुद ही देख लो। अच्छा बताओ, इनिमी को बिना डैमेज दिए कस्टम में 7-0 कैसे मार सकते हैं? मिसेस बीटू के इसका तो आंसर व्हाइट ट्रिपल भी नहीं दे सकता। सबसे पहले बॉट को कस्टम में लाइए, फिर उसका वाईफाई बंद कर दीजिए, फिर आप पीक जाके कॉफी पी के आइए, तब तक आपका 7-0 बुइया होगा सर। It's right. It's absolutely right. हाँ, इतना प्रो। आपने कहा था ना सर कि अपने बाप से सीख के आओ, मैं अपनी माँ से सीख के आया हूँ सर। आप एक प्रो प्लेयर है सर, आपको हजारों नूब को प्रो बनाना है, उन्हें प्रो बनने का हैक देना चाहिए सर। प्रो प्लेयर इंसान नहीं हुए, इंसान प्रो प्लेयर हुआ है। जिस तरह एक के बाद आता है 7, उस तरह बॉट भी हैकर बन सकता है रातों रात। थैंक यू, थैंक यू। हे राइस्टार, चल ग्रेनेड दे दे इधर। ये क्या देगा रे, जो अभी तक ट्रेनिंग खेलता है? राइस्टार, ग्रेनेड देख।
क्या रे पीरो बन गया तू? हे मार दे ऑन टैप। ओए तू तो फिश से भी ऑन टैप मार रहा है यार। हाइला रियर मसल्स। ओए 500 डायमंड का रियर मसल। ओए देख ले बॉट। दिख क्या रहा है? आजा 1v1 आजा, जा जा जा। लगता है तू ट्रेनिंग नहीं खेला, अगली बार खेल के आना। I got broads in Atlanta.